हेलो एवरीवन, आज बनाने वाली हूँ पत्ता गोभी से बहुत ही टेस्टी स्नैक्स। यह बहुत ही कम समय में आसानी से बन जाता है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले एक बोल में 2 कप ऐसे बारीक कटे हुए पत्ता गोभी ले लेंगे। इसमें 1.5 टेबलस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट डाल देंगे। 2 बारीक कटी हुई हरी मिर्च डाल देंगे। 1/4 कप प्याज डाल देंगे। 1 चम्मच नमक डाल देंगे। 1 चम्मच गरम मसाला डाल देंगे। 1/4 चम्मच हल्दी डाल देंगे। 1 चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधा चम्मच जीरा पाउडर, 1 चम्मच आमचूर पाउडर डाल देंगे। थोड़ी सी धनिया की पत्ती डाल देंगे। और अब इसमें 3 टेबलस्पून चावल का आटा डाल देंगे। चावल का आटा डालने से ये बहुत क्रिस्पी बनेंगे। इन्हें अच्छे से मिक्स कर लेंगे। सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो गई हैं। अब इसमें बेसन ऐड करेंगे। बेसन को थोड़ा थोड़ा करके ऐड करना है। इसमें लगभग आधा कप बेसन पड़ेगा। इसके साथ ही में हम इसमें थोड़ा थोड़ा पानी ऐड करते हुए इसका एक गाढ़ा मिक्सचर तैयार कर लेंगे। ये देखिए, मिक्सचर बिल्कुल ऐसा होना चाहिए। अगर आपका मिक्सचर गीला हो जाता है तो उसमें थोड़ा सा और बेसन डाल दें। अब इससे हम छोटी छोटी टिक्कियाँ बना लेंगे। यह टिक्कियाँ थोड़ी चिपचिपी बनती हैं। आप चाहें तो हाथों पे थोड़ा सा ऑयल लगाकर टिक्कियाँ बनाएं। साथ ही में पैन में थोड़ा सा ऑयल गर्म होने को रख दें। जैसे जैसे टिक्कियाँ बनाते जाएं इसे पैन में डालते जाएं। ये देखिए, एक टिक्की बिल्कुल रेडी है। अब इसे फ्राइंग पैन में डाल देंगे। अब इन टिक्कियों को शैलो फ्राई कर लेंगे। आप चाहें तो इन्हें डीप फ्राई भी कर सकते हैं, या आप इन्हें तवे पर बहुत ही कम तेल में सेक सकते हैं। इन्हें तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये नीचे साइड से गोल्डन ब्राउन ना हो जाए। ये देखिए, ये एक साइड से गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं। अब इन्हें पलट लेंगे और दूसरी साइड से भी गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। इन्हें मीडियम फ्लेम पर फ्राई करिएगा ताकि ये अंदर तक अच्छे से पक जाएं। यह दोनों साइड से सिक गए हैं। अब इन्हें एक प्लेट पर निकाल लेंगे। ये देखिए कितना बढ़िया कलर आया है, गोल्डन ब्राउन और क्रिस्पी बने हैं। ये बाहर से क्रिस्पी और अंदर से सॉफ्ट। यह कैबेज के कटलेट खाने में बहुत ही टेस्टी लगते हैं। इन्हें एक बार ज़रूर ट्राई करें। अगर आपको ये रेसिपी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।